फाइनली गाइस हमारे पास एक गाड़ी आई है जो कि है रॉयल एनफील्ड की स्टैंडर्ड बुलेट 350 BS4 मॉडल गाड़ी है। इसके अंदर की प्रॉब्लम क्या है कि इसके इंजन से आवाज़ आ रही है। कैसी आवाज़ आ रही है आपको सुनाते हैं और क्या है इसका सॉल्यूशन वो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे अभी नॉर्मल आवाज़ है लेकिन थोड़ी है। जैसे ही गाड़ी 10-15 किलोमीटर या 5 किलोमीटर चल जाती है बहुत ज़्यादा टिक टिक नॉइज़ आने लगती है गाड़ी में। इसका इंजन का ऑयल लेवल भी हमने चेक किया, ठीक है, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं ऑयल पंप की प्रॉब्लम है और जो है हाइड्रोलिक का इशू है। तो सबसे पहले इसका टैंक खोल के हेड का टॉप खोलते हैं और रॉकर कवर खोल के फिर आपको चेक कराते हैं क्या हाइड्रोलिक थोड़े बहुत ख़राब हैं या नहीं है इसके। तो चलिए पहले टैंक खोल के टॉप कवर खोलते हैं। सो गाइस इसमें थोड़ी सी प्ले है, मैं एक बारी आपको दिखाता हूँ। शायद मैं कैमरे पे ना दिखा पाऊँ लेकिन यहाँ पर प्ले है। ये आप देख सकते हैं थोड़ी सी प्ले है यहाँ पर। तो जो हमारा इनलेट वाला है उसमें प्ले नहीं है, एग्जॉस्ट वाले में प्ले है। तो फटाफट खोलते हैं हम इसका हेड और ये रॉकर वगैरह हेड खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। फाइनली गाइस हमने इसका हेड खोल दिया और अब हम निकालने वाले इसके सिलेंडर को और सिलेंडर के बाद निकालेंगे इसका आरएच कवर। तो पहले हम इसके स्टड खोलेंगे और स्टड खोलने के बाद सिलेंडर बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ। सो फाइनली गाइस हमने जो है सिलेंडर निकाल दिया, आरएच कवर पूरा खोल दिया। अब बारी है इसकी कैम शाफ्ट निकालने की, जो कैम व्हील है हमारे। तो ये प्लेट खोल के मैं कैम व्हील निकाल के और फिर फाइनल आपको चेक कराता हूँ कि फिर हाइड्रोलिक निकाल के कि क्या क्या चीज़ ख़राब है। सो फाइनली गाइस हमने क्या किया, इसका जो है यहाँ पर हाइड्रोलिक वगैरह सारे बाहर निकाल दिए और ये रहे हमारे दोनों हाइड्रोलिक। तो इसमें एक ज़्यादा ख़राब है, एक थोड़ा सा कम ख़राब है। तो ये सामान पहले हम पूरा क्लीन कर लेते हैं और इस वाले पार्ट को हम कर रहे हैं यहीं पर हैं। इसी गाड़ी को हम अगले पार्ट में फ़िट करेंगे, पूरा एकदम डिटेल में बताएंगे कैसे कैसे क्या करना होता है, कहाँ पर किस चीज़ की सेटिंग होती है, ये सारे चीज़ों के ऊपर इसका अगला पार्ट आने वाला है। तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि ये पार्ट आप मिस ना कर सकें। और इसको करते हैं हम यहीं पर एंड। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।